यह वीडियो में बहुत सारी गालियां हैं। यह वीडियो छोटे बच्चों के लिए नहीं है। अगर तुमको वीडियो में गालियां नहीं पसंद तो ये वीडियो को मत देखो, मेरी तुमसे दरख्वास्त है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर न्यू ब्लॉग। तो आज हम आ चुके हैं बनिए के घर और हम जा रहे हैं स्कूटी में बकचोदी करना। ये रहा हमारा बनिया, ये रही इसकी स्कूटी। हाँ भाई, कहाँ जा रहा है? पन्ना चूतिया बना रहा है। ये देखो, पहले रुको है। अच्छा, पहले आपको स्कूटी की लुक दिखा दे। ए चुप तू। इसमें है लाल रंग के छपरी वाले हैंडल, जो कि छपरी वाले नहीं है। ये हमारे हनुमान जी, गुरु जी, नंबर प्लेट। इसके इंडिकेटर हमने मॉडिफाई करवा दिए हैं और कुछ नहीं, इसमें एसटी का एग्जॉस्ट लगने वाला है। पीछे से वैनम वाली लाइट है। अब हम जा रहे हैं झील इसकी मानने। चलो तुम चलाओ, आज तुम चलाओ। तो ली क्यों थी तुम? बच्चे तेरी गाड़ मार दूंगा मैं। तो गाइस, हम निकलने वाले थे पर ये भड़वे ने ऐसा मंत्र फूका, बारिश आ गई। कौन है? कहाँ से आते हैं? तो भाई क्या हाल है तेरे? और वो देखो, घर भी मूत रहा है। मैं गुरुजी वालों की दुकान पे ऑटो पार्ट्स झील, और आज हम लगवा रहे हैं स्कूटी में फॉग लाइट और बहुत सारे काम है। बाकी भैया बताएंगे आज क्या क्या लगेगा। और ये सारा सामान रखा हुआ है, इन पे सारी एसेसरीज है। किसी को चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लेना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे। इसमें लग रहे हैं हॉर्न बड़े वाले, और ये आ गई है फॉग लाइट। ये रात को देखेगी आपको अच्छे से। ये ब्लिंक भी होती है? नहीं, वो आउट वाली होती है। लो जी, हॉर्न और फॉग लाइट। अभी हो रही है अपनी फॉग लाइट फिट, और फॉग लाइट लगेंगी अपनी नंबर प्लेट के ऊपर की तरफ फॉग लाइट, और फॉग लाइट अभी फिट हो रही है और हॉर्न लग चुके हैं। जब सब कुछ हो जाएगा तब आपको दिखाएंगे। तो हम मिस्त्री सामने एक पत्ती तोड़ दी है, दूसरी पत्ती की ओर ये भी तोड़ देंगे लगता है। क्या लगता है? टूट नहीं हो गई, बराबर होनी चाहिए दोनों। ये नहीं कि एक गोटा। बहुत तेज हो रहा है। ओह सॉरी, एक लाइट नीचे एक लाइट ऊपर। तो अभी फॉग लाइट अपनी लग चुकी है, जो कि ऐसे लग रही है। इसका कवर बनवाना है और इसका स्विच लग रहा है यहाँ पे। रुक मैं उतरता हूँ, लेट कर लैप। ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਮੁੱਢ ਤੋਂ ਜਟਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇਰੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ ਨਾ ਚੱਲਦਾ ਏ ਟੌਪ ਉੱਤੇ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਉਦੋਂ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਖੜੇ ਯਾਰ ਨੀ ਮੇਰੇ ਡੱਬ ਬੱਤੀ ਬੋਰ ਥੱਲੇ ਕਾਲੀ ਕਾਰ ਡੱਬ ਬੱਤੀ ਬੋਰ ਥੱਲੇ ओ मेरे डब्ब बत्ती बोर थल्ले काली। तो अपनी स्कूटी की लुक कुछ है ऐसी, जिसमें कि हमारी लाइट है, एक वाइट है और एक है ये देखो भाई कितनी ब्राइटनेस है। और इसकी लाइट ऊपर भी हो सकती है, और इसके हॉर्न उधर है, बहुत तगड़े हॉर्न है। ये रही अपनी स्कूटी। ये ब्लॉग करता हूँ मैं यहीं पे एंड। बाय बाय गाइस।